कर्मचारी में केवल टाइपिंग नहीं है, ठीक है। पंचायत सचिव में जहाँ तक बात बोले हैं कि वो लोग विभाग से मतलब पता करके सूचना इसके बारे में डालेंगे वो लोग आयोग में। वांछित लिखा हुआ ना, तो उसमें वो लोग अभी मतलब डिसाइड कर रहा है कि मैंने उसमें टाइपिंग ले या नहीं ले, लेकिन वो लोग जल्द मन नोटिस जारी करेगा। ठीक है। और तो बात है कि टाइपिंग जो मैंने दिया है कि हिंदी दिया है चाहे इंग्लिश दिया, जो भी अपना यस किए होंगे ना कॉलम में, अगर इंग्लिश में यस किए होंगे तो इंग्लिश दीजिएगा, अगर हिंदी या इंग्लिश किए होंगे तो हिंदी इंग्लिश दोनों कीजिए, ठीक है। और जहाँ तक ये वाला टाइपिंग वाला जो प्रॉब्लम है, मंगल फ्रंट जहाँ टाइपिंग वाला दिया हुआ है 3 गो हरता ना, स्क्रिप्ट और एलिमेंटन अरे थे, तो उसमें बोला है कि उसमें क्लियर आज मैंने 2-3 दिन में वो अपना क्लियर कर देगा, नोटिस देगा। हाँ, नोटिस जारी कर देगा कि कोचिंग में आपको लेना है। कंप्यूटर स्पीड सब पूरा बता देगा, वो नोटिस में जारी हो जाएगा। अरे यार, आप कोचिंग में डाले थे तो इंग्लिश मारिए। हिंदी इंग्लिश जो है ना सिर्फ ग्रुप ए के लिए है, कंप्यूटर टंकर में कहीं ना दिया हिंदी या इंग्लिश, उसमें कहा बिहार सरकार के कहने का मतलब है, वो बोला है कि बिहार सरकार हमें सब चीज़ काम होता है तो हिंदी में होता है, लेकिन आप इंग्लिश में अगर डालें तो इंग्लिश भी कर सकते हैं, हिंदी अगर है तो सीखे तो ठीक है, हिंदी में भी मारिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो आप उसमें डाले हैं ना कि हिंदी आप डाले तो हिंदी लीजिए, वहाँ भी होगा। सिर्फ ग्रुप ए के लिए हिंदी इंग्लिश है, हम ग्रुप ए डालवे नहीं तो कैसे डालेंगे? टाइपिंग 3 प्रकार का है, ठीक है। एक तो हिंदी है, एक इंग्लिश है, दूसरा तीसरा टाइपिंग है, जो नीचे वाला सब और सब नॉन। हाँ, कंप्यूटर टाइपिंग यही बोल रहे थे इनको। उसका क्या मतलब क्या नॉन टाइपिंग वाला मतलब? उसमें हिंदी होगा या इंग्लिश होगा? कंप्यूटर टंकर हिंदी का टाइपिंग, एक इंग्लिश का टाइपिंग, ये बस कंप्यूटर टाइपिंग होता है, हिंदी इंग्लिश कोचिंग में मारिएगा टाइपिंग। अरे अरे तो उसमें एक्स्ट्रा कहाँ लिख दिया है, जब ऐसा ही कोचिंग पर टाइपिंग मारिएगा। क्या बोला है? 16 के 12 वाला 16 वाला नहीं डाले हैं उनको नहीं देगा। 16 वाला दोनों ने डाला।